आज हमारी शॉप पर एक iPhone 7 आया हुआ था। कस्टमर की कंप्लेन थी कि उस पे नेटवर्क नहीं आ रहा है। हमने जब चेक किया तो हमें पता चला कि उस पे नो सर्विस का इशू है और साथ ही साथ IMEI भी नहीं आ रही है। हमने डायग्नोस किया। डायग्नोस करने पे पता चला कि ये बेसबैंड आईसी से इशू है। आईसी को हमने निकाला, केयरफुली रिबॉल किया, लगाया और आप आगे देख सकते हैं कि IMEI भी अब शो करने लगी है और नो सर्विस वाला फॉल्ट भी अब जा चुका है। नेटवर्क पूरी तरीके से आ रहा है। इसी तरीके से अगर आप लोगों को भी अपना फ़ोन प्रोफेशनली रिपेयर करवाना हो तो दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं या फिर हमारी शॉप विज़िट करिए। मोबाइल क्लिनिक, मेन रोड, झिलमिला, सराइपाली।